स्थानिक स्वराज के चुनाव की तारीखों की घोषना अब बस कुछी दिनों में होने वाली है तब खास तोर पर गुजरात की दो प्रमुख राजनेतिक पार्टियां जिसमें भारतिय जंता पार्टी और कॉंग्रेस अपने स्थानिक स्वराज के चुनाव में जीत की परेपरा पहुंचे थे जहां पर उन्होंने खास तोर पर वार्ड नमबर 13 और 14 में एक जन संपर्क बैठक की थी जिसमें बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी कार्य करतास तमें एक स्थानिक निवासी उपस्तित रहे थे आपको बता दे कि कॉंग्रेस एक बार फिर पालीका मह दूशपूर्ता नजर आ रहा था खास करके बड़ोदाश शहर के जो कॉंग्रेस के प्रमूख है और साथ में विरोधपस के नेता है और पूरुव कांसिलर है उन्होंने भरत सी सोलंकी के इस दौरे को बड़ा ही एहम बताया एक संसकारी नगरी तरीके गुजरात नहीं पंड समगर देश मा जानी तीछे माराजा गायकवार्ड जैमने खूब सारा आयोजन साथे सिक्षन आरोग्य व्यवस्ताओ आपीने नागरी को नी सुविदाओ अधरवानू खूब सुन्दर काम ये जमाना थी करेलू छे अने भुदकार नो जे अनुबह छे जोई है ठाकोर भई जेवा स्वर्गस्त खूब मोटा गजाना नेता एमना द्वारा आव वडोद्रा चेहर ने अगरीम स्थान मा लावी ने मोखरानू स्थान लावी ने गुजात मा स्थान अपावी होतू मारा पिता जी नूँ अमनाज दुखद अवसान थेव। परन्तु पुता नी राजकी कारकिर्दी नी बात करें तारे हमेशा एमना मनमा वडोद्रा शेहर एटला मोटे रहतू वोने जानीतू अतू कि जारे शेहरन ना प्लानिंग नी शरुवात गुजरात मा शरू थाई क्यारे थाकोर भई साथे शेट्रिया करी ने एक टाउन प्लानर हता अने मारा पिता जी राज्यनी ये कमिटी ना चैर्मेन हता कि जारे वडोद्रा ना नागरीको ना सहकार थी आ शेहर एक सुन्दर मजानू जैने आजे आपने संसकारी नगरी तरीके ओड़किये छिए कॉंग्रेस ना साशन मा जे प्रकारे सुविधाओ खुब वदी येने आपवम आउती यदी जारे आजना समय मा खुब मोटा करवेरा डेक्स आपी ने प्रजाने नागरीक सुविधाओ अथवा नागरीक अधिकारों भारती जनता पार्टी ना साशन मा सदंतर लुप्त थेला जे पार्लामेंटे जे काईदाओ पसार करया जैना द्वारा नागरीक कमिटियों ये कमिटियों द्वारा ये विश्तार ना नागरीकों ने कई सुविधाओ नी जरूर छे येने बदले मनस्वी रीते प्रजाये खुब मेनत थी कमायेला पैसा मा थी आपेला करवे रा येना दूरुप योग अने साथे कॉन्ट्राक्टों मां 30 टका करता पण वदारे खा अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें झाल